गुड मॉर्निंग गाइज, वेलकम टू अ ब्रांड न्यू ब्लॉग। आज दूसरा दिन है और रात को हम दोनों इतना थक गए। सुबह सुबह आँख काफ़ी जल्दी खुल गई बट उठा ही नहीं जा रहा था। मैं तो 7:30 हाँ तो सोए भी तो 2:30-3 बजे हैं, बट 7 बजे तो मेरी आँख खुल गई थी बट आई वॉज जस्ट टू टायर्ड। अभी बज रहे हैं 9। सो अभी हम जाएंगे, ब्रेकफास्ट करेंगे। कुणाल से हाय। हाय गाइस। अभी हम ब्रेकफास्ट करेंगे, 9 बज रहे हैं। उसके बाद मैं जाऊंगी दुल्हन की मम्मी के पास, उनका हल्का फुल्का मेकअप करूंगी, खुद रेडी होंगी। 11:30 बजे तक रेडी होके हमें गार्डन एरिया में पहुंचना है। तो चलिए लेट्स गो फॉर ब्रेकफास्ट। सो यहाँ पे पीछे सेटअप हो रहा है फॉर द वेडिंग जो 2-2.5 घंटे में शुरू होने वाली है। अब हम नेहा और कुणाल के बाकी के फ्रेंड्स के साथ बातें कर रहे हैं। विल जस्ट गो फॉर ब्रेकफास्ट। बट मौसम इतना अच्छा है, इतना अच्छा है, इतनी ठंडी है और धूप इतनी अच्छी लग रही है। गाइज आई एम टोटली इंजॉइंग दिस लाइफ। आई थिंक आई वांट टू गेट सेटल डाउन हियर। और ये तो मेरी पुरानी प्रॉब्लम है, मैं जहाँ पे भी जाती हूँ फॉर अ हॉलीडे आई जस्ट वांट टू गेट सेटल डाउन देयर। बट बहुत ही अच्छा लग रहा है, इट्स फीलिंग रियली रियली नाइस। अब चलते हैं, लेट्स गो एंड डू सम ब्रेकफास्ट। Impression of you was of the friendliest person in the room, and over time your warm reassuring presence made me want to talk to you more and more, despite all your achievements after a journey which has been anything but simple. And maybe because of all of this, I had said in passing to someone many years back that Kunal is everything that you need in a partner. You are the manifestation of my deepest desires, wishes and dreams, Kay. Life had a possibility, if not necessarily a plan for us. To realize that 10 years on, we both carry some memories of that first meeting that Archit was partly instrumental on. लाइटिंग अच्छी है। गाइस अभी मैं बैठी हूँ दुल्हन की फ्रेंड के साथ
दुल्हन हमारे बिल्कुल सामने और शर्मा रही है। हाँ मतलब दुल्हन ने कुछ नहीं खाया है ऑलरेडी, 4 बज गए हैं। हमने तो ठूस ठास लिया है अच्छा खासा, लेकिन दुल्हन भी ठूस रहे हैं। दुल्हन भूखी है, दुल्हन को ठूसना बाकी है। So you see it in action right now. तो आपने दुल्हन को वाउस एक्सचेंज करते वक्त तो देख लिया होगा। अब हमारी सबसे प्यारी दुल्हन को आप लोग देख लो, हमारी भूखी दुल्हन कैसे दिखती है। नेहा आपको कैसा लग रहा है आपकी मैरिटल अभी स्टेटस जो ये हो गई है? मिसेज हो गई, मिसेज थापर शर्मा। कैसी फीलिंग है? थापर की बेटी था मैरिज शर्मा जी का बेटा। कूल, ये तुम्हारा हैशटैग होना चाहिए था यार। अब मैं बना दूंगी हैशटैग, डोंट वरी, और पिक्चर्स पोस्ट कर दूंगी। भाई देखो हमारी दुल्हन बेचारी क्या खा रही है, देखो। बेचारी नहीं यार, इतना एग्जॉटिक प्लेटर ऑफ कोर्स। अच्छा लगा ना? And this like strawberry, like the best you can have in this season. Ooh, aesthetically. Something beyond the. नेहा एंड कुणाल, अभी आप लोग अपने शादी के कपड़ों में पूल में हो। अभी आप लोग बॉन फायर के टाइम तक यहीं रहोगे, यहीं से सीधा उधर जंप करना, सुखा लेना कपड़े। हेलो जी, सो मैं अभी अपने रूम में आई हूँ। इस वक्त बजे हैं 5:30 और जो रिसेप्शन पार्टी थी, जो वेडिंग पार्टी थी, इट कन्वर्टेड इनटू अ पूल पार्टी एंड हम सब पूल में से निकलने को तैयार ही नहीं थे, इतना ज़्यादा मज़ा आ रहा था। एंड फाइनली हम सब ने डिसाइड किया कि चलो जाके थोड़ा सा रेस्ट कर लेते हैं। तो बस मैं रूम में आई हूँ, आई एम गोइंग टू चेंज बिकॉज अभी कुणाल बाहर गया है। द सन इज सेटिंग, मौसम बहुत अच्छा है, इस जगह की वाइब इतनी अच्छी है एंड एवरीबडी सो पॉजिटिव, सब इतने अच्छे मूड में है। एंड दूल्हा दुल्हन अभी अपना लंच कर रहे हैं 5:30 बजे। सो बस अभी यार क्विकली चेंज, कुछ कैजुअल सा पहनूंगी। और ये देखो मेरा मेकअप पूरा आई मेकअप स्प्रेड हो गया है। एंड जब आपका मेकअप पूरा फैल जाता है, समझ जाना चाहिए दैट यू हैड अ ग्रेट पार्टी। तो मैंने तो बहुत एंजॉय किया। जल्दी से चेंज करती हूँ एंड फिर जाके मिलते हैं कुणाल से। वील हैव सम फन बाय द पूल। सो फाइनली हो गया है चेंज इन प्लान वंस अगेन। मैं रूम में आई थी, आई थॉट आई रिमूव माई मेकअप और फिर पूल साइड पे कुणाल के साथ थोड़ा टाइम स्पेंड करेंगे। तो हुआ ये कि कुणाल ने मैप में चेक किया, हमें ऐसा लगा था कि आज बहुत ट्रैफिक मिलेगी बिकॉज आज क्रिसमस का दिन है। सो कुणाल ने मैप्स चेक किया एंड ही सेड दैट यहाँ पे एक रिवर है बहुत ही नज़दीक, 7-8 मिनट की दूरी पे, एंड बिल्कुल ही ट्रैफिक नहीं दिख रहा है। सो कुणाल सेड जब तक थोड़ी लाइट है चलो जाके एक ड्राइव मारते हैं, लेट्स गो एंड सी द प्लेस। टाइगर्स पॉइंट तो हम हमेशा ही जाते रहते हैं, इतनी बार जा चुके हैं, सो वी आर नॉट गोइंग देयर। द प्लान इज़ टू गो एंड सी दिस रिवर या लेक जो भी है। तो चलिए जाके देखते हैं जब तक थोड़ी लाइट है। लेट्स गो एंड सी व्हाट दिस प्लेस इज़ ऑल अबाउट। हम पहुंच चुके हैं, दैट इज़ द टुंगरी लेक। टुंगरली लेक, सॉरी मैंने बोल दिया था रिवर। सामने ब्यूटीफुल स्काई, उफ द कलर्स। पहुंच चुके हैं इस लेक पे, बहुत सारी पिक्चर्स क्लिक करी एंड द सनसेट इज सो ब्यूटीफुल। कुणाल का सजेशन सच्ची में बहुत अच्छा था। अच्छा हुआ हम रिसोर्ट में नहीं थे, हम बाहर आ गए। बहुत ही खूबसूरत है, देख लो आप सामने चांद एंड द कलर्स ऑफ द स्काई। सीधा कलर्स, स्काई का कलर्स तो एकदम से मतलब कैमरा, कोई भी दुनिया के कैमरा जस्टिफाई कर ही नहीं सकता। नहीं कर सकता। ये जो है ये लोनावाला टाउन है पूरा नीचे। और इस साइड पे आ गया टुंगरली लेक।
I've never seen this color of the sky. कैसा लगा ये जगह? मैं सोच रही हूँ कि मैंने 15-20 मिनट भी क्यों वेस्ट कर दिए रिसोर्ट में. हम इधर आ जाते हैं, we could have caught the sunset, but बहुत ब्यूटीफुल है. सो हम बहुत ही अच्छा सनसेट व्यू देख के आ चुके हैं. ब्यूटीफुल स्काईलाइन एंड लेक. तुंगरली लेक और सनसेट. बहुत ही अच्छा सनसेट था. वापस आने के बाद वी स्पेंट अ लॉट ऑफ टाइम विद आवर न्यू फ्रेंड्स, विद द दूल्हा दुल्हन. बहुत सारा हंसी मजाक किया. अब है बॉनफायर नाइट विद सम तंदूरी यमी स्टार्टर्स. तो पूरा सेटअप हो चुका है. Let's go and enjoy ourselves once again. Let's go and sit in front of the bonfire. और ठंडी बहुत ज़्यादा हो रही है, तगड़ी ठंडी हो रही है. मैंने तो इतना मोटा वाला जैकेट पहन लिया है. कुणाल तुमको भी पहन लेना चाहिए. चलो now let's go for the bonfire and eat some yummy tandoori stuff. Let's go. Yeah, for YouTube. I know, I've seen नेहा और मैंने आपका पूरा एक दो ट्यूटोरियल अटेंड किया है. Sweet. असली नाम लिखती तो बहुत टंग ट्विस्टर नेम हो जाता. ये याद रहेगा. ये याद रहेगा. ये भी कम टंग ट्विस्टर नहीं है. But if you're a Libra, you won't forget. Yeah. And that too unbalanced. Unbalanced. Because Libra is balanced. Good play. YouTube चैनल हेलो प्लीज गाइस. ये देखो हमारी नई सहेली बनी है, इतनी पक्की वाली. और अभी क्या सुनने मिल रहा है? यू हैवंट टोल्ड मी एनीथिंग अबाउट योर YouTube चैनल. No, that's not true. What I want to know is the name of your YouTube channel, so that I can subscribe. Oh, See, that's the good part. गाइस देख लिया आपने. अभी वो सब्सक्राइब करेगी. और आप लोग जो देख रहे हो, अगर आप लोगों ने नहीं सब्सक्राइब किया है, प्लीज गो एंड हिट द सब्सक्राइब बटन नाउ ये वीडियो देखने के बाद.